हेलो गाइस, अगर आपके फ़ोन में ऐसा एक्सेसिबिलिटी मोड ऑन हो रहा है तो आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये सिंपली सही हो सकता है। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली देख सकते हैं ऐसे प्रॉब्लम्स आपके फ़ोन में होने लगती है। कंपलसरी है, आपको कुछ करना नहीं है। इसमें ज़्यादा कुछ मतलब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपली मैं जो स्टेप बता रहा हूँ आपको स्टेप फॉलो करना है बस, और उसमें और कुछ नहीं है। सिंपली आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ पावर बटन के ऊपर अब जो वॉल्यूम अप बटन है, डाउन बटन है, इससे आप सही कर सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, वॉल्यूम जो अप बटन है और डाउन बटन दोनों को एक साथ दबोच के रखना है। उसके बाद देख सकते हैं मेरा ख़त्म हो गया एक्सेसिबिलिटी मोड। आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। मैं देख रहा हूँ, देखिए ऑन करके मैं दिखा रहा हूँ, ये ऑन है। हम दोनों दाबेंगे, दोनों बटन प्रेस करके रखेंगे थोड़ी देर, वॉल्यूम अप और डाउन सही हो जाएगा ऑटोमेटिकली। गाइस, आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं।